तो ये मेरा लव बर्ड का सेटअप और वो मेरा ऑस्ट्रेलियन बर्ड का एक अलग कॉलोनी है ऑस्ट्रेलियन बर्ड की, और ये लव बर्ड की अलग कॉलोनी। यहाँ भी माशाल्लाह ब्रीडिंग स्टार्ट है, यहाँ भी माशाल्लाह ब्रीडिंग स्टार्ट। इसके अंदर भी बेबीज़ हैं, इसके अंदर भी बेबीज़ हैं, लेकिन ये वाले काफ़ी बड़े हो गए। इसमें से एक बाहर आया हुआ है, इसमें से एक बाहर आया हुआ है। ये एक येलो वाला है जो बाहर आया, और इसके बराबर में जो बैठा हुआ है एक ग्रीन कलर का, एक ग्रीन पीच। और जल्ल शान मौला सच्चे या रसूल अल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर।